हेलो दोस्तों, क्या हाल है। देखिए, इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको अपनी जॉब प्रोफाइल के बारे में बताया था। लेकिन इस वाली वीडियो में आपको टाइपिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दूंगा कि आपको किस तरीके से प्रैक्टिस करनी है, क्या क्या आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं एग्ज़ाम हॉल में, आपको किस तरीके से अपने आप को प्रिपेयर करके जाना है। तो देखिए, सबसे पहली और बेसिक चीज़, आपको एक कीबोर्ड लेके आना है। आप कोई भी एक कीबोर्ड लेके आ सकते हैं, जैसे कि ये मेरे पास इंटेक्स का है। वैसे इससे पहले मैंने एक क्वांटम का लिया था, QHMPL का। वो बहुत बढ़िया था, बिल्कुल मतलब मैक्सिमम जो मेरे को सेंटर पे कीबोर्ड मिलते हैं उसकी कीज़ ज़्यादातर उसी टाइप की रहती हैं, वरना प्रोडॉट का भी आता है। तो आपको क्या काम करना है कि दो पे प्रैक्टिस करके जानी है। एक तो थोड़ा सा सॉफ्ट होना चाहिए, एक थोड़ा सा हार्ड होना चाहिए, ताकि एग्ज़ाम हॉल में हो सकता है कैसा भी मिल जाए आपको। सॉफ्ट भी मिल सकता है, हार्ड भी मिल सकता है। तो हर तरीके से आपको प्रिपेयर होके जाना है वहाँ पे। तो देखिए, पहले तो आप एक कीबोर्ड ले आइए, और आप अगर आपके पास लैपटॉप है तो बहुत बढ़िया, वरना फिर मोबाइल में कीबोर्ड को OTG से कनेक्ट करके और मोबाइल से भी कनेक्ट करके आप कर सकते हैं प्रैक्टिस। तो मैंने पता है क्या किया था, स्टार्टिंग में मेरे को कोई समझाने वाला नहीं था, तो मैं एक बुक खरीद के ले आया था, बालाजी इंग्लिश टाइप राइटिंग करके। ज़्यादा महंगी नहीं थी, सस्ती थी, शायद 30-40 रुपए की होगी। तो उसमें लेसन्स दे रखे थे। उन लेसन्स को मैं प्रैक्टिस करता गया, जैसे जैसे उसमें बता रखा था वैसे वैसे मैं फॉलो करता गया। और मतलब इतनी बढ़िया मेरी वो नहीं बन पाई थी कंसिस्टेंसी, कभी कभी बीच में छूट जाता था। लेकिन फिर भी मैंने करीब 3-4 महीने तक प्रैक्टिस करी थी, और मेरी अच्छी खासी स्पीड हो गई थी स्टार्टिंग में। तो अगर आप चाहें तो उससे कर सकते हैं, वरना आप अपने आप नेट में देख के या यूट्यूब में देख के कैसे भी मतलब उस तरीके से कर सकते हैं। तो पहला आपको काम रहेगा कि स्टार्टिंग में आपको उस बुक से जैसा आप कर रहे हैं, तो आपको स्टार्टिंग में ना हाथ सेट करना सिखाएंगे। आपको अपने हाथ को, फिंगर्स को कीबोर्ड पे, इसमें ना बीच में क्या होता है कि यहाँ पे दो वो बने होते हैं हल्के से उभरे हुए से, इनमें आपको अपनी ये वाली फिंगर और ये वाली फिंगर, मतलब इसे क्या कौन से बोलते हैं, इंडेक्स फिंगर बोलते हैं। तो इंडेक्स फिंगर को आपको इन दोनों पे सेट करके रखना पड़ेगा, मतलब अपने हाथ को ऐसे करके इसमें फिक्स रखना पड़ेगा। ASDF, इस तरीके से ये चार उंगलियां इस पे रहेंगी। ये वाला अंगूठा स्पेस बार पे रहेगा, और सेमी कॉलन LKJH। तो इस तरीके से आपका हाथ कीबोर्ड पे हमेशा, जैसे कि कीबोर्ड है तो इस पे आपका हमेशा इस तरीके से हाथ फिक्स रहेगा, ऐसे करके। देख रहे हैं, इस तरीके से आपको मतलब फिक्स रखना है बीच वाली में, ASDFG सेमी कॉलन LKJH, इस तरीके से अपने हाथ को सेट करके रखना है। तो जब आप इस बुक के हिसाब से प्रैक्टिस करेंगे ना, तो ये लोग स्टार्टिंग में क्या करेंगे, आपको पहले यही वाली रो को प्रैक्टिस करके सिखाएंगे कि सबसे लिटिल फिंगर A पे रहेगी, फिर जो रिंग फिंगर होती है वो रहेगी S पे, फिर मिडिल फिंगर रहेगी D पे, इंडेक्स फिंगर रहेगी F पे, और जो सबसे लिटिल फिंगर होती है वो रहेगी यहाँ पे सेमी कॉलन पे। फिर इसके बगल वाली रिंग फिंगर रहेगी L पे, मिडिल फिंगर K पे, और इंडेक्स J पे और H पे। मतलब ये जो इंडेक्स फिंगर होगी ये इधर की भी दो कीज़ को दबाने के लिए काम आएगी, और इस साइड की भी दो, जैसे इधर के लिए F और G के लिए, और इस साइड के लिए J और H के लिए। ठीक है। आपको जो सबसे छोटी लिटिल फिंगर होती है दोनों तरफ, उससे आपको शिफ्ट को प्रेस करना है, दोनों तरफ शिफ्ट को, और अंगूठे से आपको स्पेस बार को प्रेस करना है। ठीक है। देखो, जो टाइपिंग सीखने में स्टार्टिंग में सबसे बड़ी प्रॉब्लम रहती है पेशेंस की। आप जो जोश में आके स्टार्ट कर देते हो, लेकिन जब पहली रो में आपको टाइम लग रहा है ASDFG, क्योंकि ये कई बार टाइप करना पड़ता है, एक लाइन को आपको करीब 10-10 बार इस तरीके करना पड़ेगा, ASDFG सेमी कॉलन LKJH, ASDFG सेमी कॉलन LKJH, ऐसे कर करके आपको कई लाइन फिल करनी पड़ेगी, पूरा पूरा पेज भरना पड़ेगा। तब आपकी मसल्स मेमोरी, मतलब उन्हें पता चलेगा मसल्स को कि किस फिंगर को क्या टच करना है, धीरे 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 करके। तो लोग स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन जब बोरिंग हो जाता है स्टार्टिंग के कुछ दिनों बाद, तो वो फिर छोड़ देते हैं। फिर वो मतलब उन्हें इंटरेस्ट नहीं आता, फिर वो कुछ और सोचते हैं कैसे करें क्या। लेकिन नहीं, स्टार्टिंग में प्रॉब्लम आती है, आपको नहीं, सभी फेस कर रहे हैं।
तो आपको स्टार्टिंग में बस बोर हो चाहे जैसे हो, आपको कंसिस्टेंसी डिसिप्लिन में आपको डेली प्रैक्टिस करनी है। अगर मतलब जो भी आपका मेंटर है, जो भी आपको गाइड कर रहा है, जैसे बुक से ही आप कर रहे हो, तो अगर बुक में लिखा है कि इस लाइन को आपको 10 बार करना है, पूरा पेज भरना है, 4 पेज भरने हैं, तो आपको वो 4 पेज भरने पड़ेंगे बिना किसी रिजल्ट के। आपको लगे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, तब भी करना पड़ेगा, क्योंकि फ़र्क पड़ता है, वो दिखता नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं आपकी प्रैक्टिस हो रही होती है। तो स्टार्टिंग में सबसे ज़्यादा आप धैर्य रखो, पेशेंस, क्योंकि बाद में जब आपकी स्पीड बढ़ जाएगी ना, तो बहुत मज़ा आएगा फिर टाइपिंग करने में। जब 40 से 45 की स्पीड आती है तो बहुत मज़ा आते हैं। मेरे को यार 3-4 महीने, मेरे को स्टार्टिंग में ना 3 महीने करीब लग गए थे 30-31 तक पहुंचने में। और 31-32 की स्पीड शायद आने लगी थी 4 महीने कंप्लीट होते होते, 31-32-33 की, इस तरीके से। तो मतलब टाइम लगता है, कई लोग जल्दी भी कर लेते हैं, लेकिन मैंने क्योंकि इतना रेगुलर फॉलो नहीं किया तो मेरे को थोड़ा टाइम लग गया। तो भाई सबसे पहले आपको मैं बता देता हूँ कि उस बुक में क्या बताएंगे, या फिर आपको अगर अपना आप भी करना है तो कैसे करना है। स्टार्टिंग में आप पहले अपनी इन फिंगर्स को, अपने हाथ को सेट कर लिया आपने, ASDFG, ठीक है, सेमी कॉलन LKJ और H, ठीक है, इस तरीके से रहेगा। और जो पहली लाइन पे जब वो प्रैक्टिस करवाएंगे ना उस बुक के हिसाब से, तो वो पहली लाइन के बाद आपसे कहेंगे कि उस लाइन से बनने वाले कुछ छोटे छोटे वर्ड की प्रैक्टिस करो। जैसे पहली वाली लाइन से BALL बॉल बन जाएगा, नहीं बन पाएगा, बॉल नहीं बनेगा। कोई भी वर्ड समझ लो, जैसे कि पहली बीच वाली लाइन से कोई भी वर्ड बन सकता होगा, ALL ऑल बन गया, तो इस तरीके से वो कहेंगे कि एक पूरी 50 बार लिखो ऑल, ALL। तो जो बीच वाली लाइन से जितने भी वर्ड बन सकते होंगे उतने वो बनवा के आपसे प्रैक्टिस करवाएंगे। आपकी पहली लाइन करीब 3-4 दिन लगाएंगे, या 5 दिन हो सकता है लगवा लें बीच वाली लाइन प्रैक्टिस करवाने के लिए। फिर आप आओगे उसके बाद नेक्स्ट लाइन पे, जो कि ऊपर वाली होगी, तो उसमें QWERT, फिर इसमें POIUY, इस तरीके से इस पर प्रैक्टिस करवाएंगे। मतलब लिटिल फिंगर पे Q, रिंग फिंगर पे W, मिडिल फिंगर पे E, और इंडेक्स फिंगर पे R और T। इधर लिटिल फिंगर पे P, रिंग फिंगर पे O, मिडिल फिंगर पे I, इंडेक्स फिंगर पे U और Y। कनिष्ठा, अनामिका, मध्यमा, तर्जनी, कनिष्ठा, मध्यम, अनामिका, मध्यमा, तर्जनी, इस तरीके से। और QWERT POIUY, इस तरीके से इन फिंगर्स पे सेट करवा देंगे। L, जो Q होगा वो लिटिल फिंगर पे, R होगा, W होगा रिंग फिंगर पे, मिडिल फिंगर पे E, और इंडेक्स फिंगर पे I और T। ऐसे ही लिटिल फिंगर पे P, रिंग फिंगर पे O, मिडिल फिंगर पे I, और इंडेक्स फिंगर पे U और Y, इस तरीके से। और उसके बाद वो नेक्स्ट लाइन की प्रैक्टिस करवाएंगे, जिसमें होगा आपका ZXCVBNM, स्टॉप। तो ये किस तरीके से होगा, जो सबसे जो छोटी वाली उंगली रहेगी ना, कनिष्ठा, वो दोनों तरफ वाली शिफ्ट दबाने काम आती हैं, इससे हम शिफ्ट दबाते हैं। ये हमेशा इस पर, ये जो इधर देखोगे ये भी एक शिफ्ट है, इधर ये भी शिफ्ट है, तो ये हमेशा इस पर सेट रहेगी। जैसे आप दबा रहे हो तो ये तो बार बार स्पेस के काम आएगा, दोनों अंगूठे। और ये इधर छोटे छोटे जो उभरा हुआ है, ये शायद आपको दिख जाएगा इसमें, ये छोटा छोटा सा, ये देखो यहाँ पे छोटा सा उभरा हुआ है, ये इधर दोनों तरफ मतलब उभरा रहता है 2 कीज़ पे, उसी पे हम हमेशा हाथ सेट करके रखते हैं। अपनी वाली फिंगर को हमेशा इस पर इस तरीके से ऐसे करके हाथ सेट करके रखेंगे। तो सबसे छोटी वाली उंगली से आप दबाओगे शिफ्ट, और उसके बाद मतलब इस वाली, अभी हम इस तरफ की बात कर रहे हैं तो इधर वाली से शिफ्ट दबेगा, ठीक है। और राइट वाली ये जो रिंग फिंगर है, इससे डलेगा Z, मिडिल फिंगर से X, इंडेक्स फिंगर से C और V, इधर लिटिल फिंगर से फुल स्टॉप, रिंग फिंगर से कॉमा, मिडिल फिंगर से M,
इंडेक्स फिंगर से एन और बी, ठीक है। शिफ्ट जेड एक्स सी वी फुल स्टॉप कॉमा एन एम एन बी फुल स्टॉप कॉमा एम एन बी, इसी से एन इसी से बी, ठीक है। अब इस तरीके से आपको वो सेकंड लाइन जब सिखाएंगे ऊपर क्वेरिटी वाली KWERT, तो उससे बनने वाले वर्ड की प्रैक्टिस करवाएंगे। जब उसके नीचे वाली लाइन सिखाएंगे तो उससे बनने वाले वर्ड की प्रैक्टिस करवाएंगे। तो इस तरीके से वो आपको हर एक लाइन के साथ कुछ वर्ड तैयार करवा देंगे उस बुक से आप जब पढ़ रहे होंगे कि आप, तो आपको थोड़े कुछ वर्ड्स की प्रैक्टिस हो जाएगी पहले से, ठीक है। अब क्या है कि आपको ना जब 3 ये लाइन कंप्लीट हो जाएंगी तो वो फिर कुछ वर्ड की प्रैक्टिस करवाना चालू करेंगे जो कि तीनों लाइन से मिलके बनते होंगे। पहले छोटे छोटे वर्ड आएंगे, बॉल आ गया, कैट आ गया, रैट आ गया, इस तरीके से वो उससे कहेंगे पूरा एक पेज भरो। तो आप कर रहे हो, आपको मज़ा नहीं आएगा, करना पड़ेगा RAT CAT लगे पड़ो, पूरा पेज आपने फिल कर दिया। उसके बाद वो थोड़े हार्ड वर्ड पे आएंगे, थोड़े से, जैसे पहले 3 लेटर्स के, फिर 4 लेटर्स के, 5 लेटर्स के। तो पहले फिर थोड़े मतलब बिल्कुल इजी, फिर उससे थोड़े से डिफ़िकल्ट, 5-6 लेटर्स वाले, फिर ज़्यादा डिफ़िकल्ट जैसे एकोमोडेशन और थोड़े और बड़े बड़े वर्ड। तो इस तरीके से हार्ड पे आते आते वो एक सेंटेंस लिखवाएंगे। हाँ, एक और इसमें एक सेंटेंस होता है, अ क्विक ब्राउन फॉक्स जंप राइड ओवर द लेज़ी डॉग। इससे आपको सारी कीज़ की प्रैक्टिस हो जाती है। कभी जैसे कीबोर्ड चेक करना हो तो अ क्विक ब्राउन फॉक्स जंप्ड राइट ओवर द लेज़ी डॉग, उससे आपको सारी कीज़ की प्रैक्टिस हो जाएगी। तो फिर इसके बाद वो आपको धीरे धीरे एक लाइन लिखवाना चालू करेंगे, छोटे छोटे जैसे कोट्स होते हैं, ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, नेवर पुट ऑफ टिल टुमारो व्हाट यू कैन डू टुडे। इस तरीके से छोटे छोटे लाइंस की प्रैक्टिस करवाएंगे। वो आपको कहेंगे पूरा पेज भरो, आपको पूरा जैसे वो बता रहे हैं वैसे आपको करते जाना है। फिर वो धीरे धीरे आएंगे पैसेज पे कि आपको ये पूरा पैसेज टाइप करना है 5 बार। तो एक पूरा आप पैसेज कर रहे हो, इंदिरा गांधी के ऊपर है, महात्मा गांधी के ऊपर है, किसी भी चीज़ के ऊपर है, तो उसकी आप प्रैक्टिस कर रहे हो। तो इस तरीके से मतलब उस बुक को फॉलो करते रहो, या किसी मेंटर जो आपको जो जैसे बता रहा है उसको आप फॉलो करते रहो। तो आप मतलब इसमें धीरे धीरे आपकी स्किल डेवलप हो जाएगी टाइपिंग में, कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। एक और चीज़ देखो, स्टार्टिंग में जैसे आप कर रहे हो तो आपकी 10-12 की स्पीड आने लगेगी, जैसे आप टाइपिंग आपने सीखी स्टार्टिंग में, फिर उसका 20 तक बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। आप करते रहोगे 20 तक पहुंच जाएगी। लेकिन 20 से लेकर 30 तक थोड़ा स्लो बढ़ती है, 21 होगी, 22 होगी, 23 होगी, 24 होगी धीरे धीरे। और 30 से 40 तक आपको एक एक वर्ड पर मिनट के लिए मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत ज़्यादा जब आप प्रैक्टिस करोगे तब आपकी 31 से 32 होना चालू होगी, फिर 32 से 33 होना चालू होगी, तो धीरे धीरे आपकी बढ़ेगी। तो उस समय मतलब ये मत सोचना कि मेरी तो अटक के रह गई है। अरे एक बार मुझे याद है मेरी 29 आया करती थी टाइपिंग स्पीड, तो मैं सुबह सुबह करने बैठा, मैंने कहा आज तो 30 ला के रहूँगा। मैंने बहुत प्रैक्टिस करी, तब किसी तरह मैंने 10-20 बार टाइप किया होगा, तब किसी तरह मेरी एक बार 30 आई। फिर उसके बाद तो और डाउन ही हो गई, क्योंकि जब आप बार बार करते हो तो गलत कीज टाइप होने लगती हैं, तो कई बार गड़बड़ हो जाता है। तो इसलिए धीरे धीरे पेशेंस रखो, आराम से बढ़ेगी। लेकिन मतलब ये है कि आ जाती है, धीरे धीरे प्रैक्टिस करते रहोगे तो 30-40 तक पहुंच जाएगी। और तो मैंने कुछ पॉइंट लिखे हुए हैं, उनमें से आप देखो बताता हूँ आपको क्या आपकी हेल्प कर सकता है। देखो जैसे आपकी स्पीड बन गई 30-35 की आने लगी, अब आपको ना छोटी छोटी चीज़ों पे काम करना पड़ेगा। इसमें क्या होता है कि जब आप टाइप कर रहे होते हो तो कई बार टाइप करते समय ना कुछ गलत टाइप हो जाता है, जैसे कि आपने दा दबाया THE तो वो HT, आपको कोई हु तो HWO, मतलब आपको पहले इस फिंगर को दबाना है तो पहले ये दब जाएगी। तो इस तरह की छोटी मोटी मिस्टेक्स होती है, उन्हें आपको धीरे धीरे अपने आप को देखना है कि कहाँ मैं गलती कर रहा हूँ, उस चीज़ को आपको करेक्ट करना है। जब आप अपना टाइप किया वो पैसेज देखोगे तब आपको पकड़ में आएगी, अच्छा मैं दा को THE की जगह HT लिख रहा हूँ, तो आपको उसको बार बार सुधारोगे तो वो चीज़ सुधर जाएगी। तो इस तरीके से माइनर मिस्टेक जब सुधरती जाएंगी, एक्यूरेसी बढ़ेगी, टाइपिंग स्पीड भी आपकी बढ़ती जाएगी। ऐसे क्या होता है कि जब आप Y और U दबाते हो स्टार्टिंग में तो उसमें प्रॉब्लम आती है, B और V जब दबाते हो इनमें प्रॉब्लम आती है। तो कुछ वर्ड पे आपको काम करना पड़ेगा उनमें फिक्स करने के लिए, क्योंकि क्या होता है कि जैसा आप Y दबा रहे हो तो Y और U के बीच में ये इंडेक्स फिंगर दब जाएगी। ऐसे ही आपका R और T, तो R और T के बीच में आपकी ये फिंगर दब जाएगी, दोनों पे क्लिक कर देगी, मतलब उसके सेंटर में क्लिक कर देगी, तो ना वो दबेगी ना वो दबेगी। तो इन चीज़ों को आपको धीरे धीरे एक्यूरेसी लानी है, जिससे आपकी स्पीड में फ़र्क पड़ेगा।
और अगर आप मतलब थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हो अपनी इसी प्रैक्टिस को, आपकी स्पीड आ चुकी है तो इंटरेस्टिंग बनाना है, तो एक टाइपिंग मास्टर सॉफ्टवेयर आता है। तो उसमें क्या होता है, कुछ गेम्स भी होते हैं जिसमें आपको जल्दी जल्दी टाइप करना होता है, और बाकी 2 मिनट की उसमें 2 मिनट 10 मिनट के प्रैक्टिस सेक्शन भी होते हैं, उस पर आप प्रैक्टिस कर सकते हो। आपने कोई जैसे पेज से टाइप करना चाहते हो, तो आपने पेज में पूरा पूरा मैटर है, उसमें आपने नोट पैड पर टाइप कर लिया और उसमें एक ऐड का ऑप्शन आता है, उससे ऐड भी कर सकते हो पूरा पूरा पैसेज। तो आप जो अपने मनपसंद हो उस पैसेज को आप टाइप करके प्रैक्टिस कर सकते हो। और कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जो कि मोस्ट रिपीटेड होते हैं, आपको जब मतलब स्पीड स्टक हो जाती है तो आपको इंक्रीज़ करने के लिए कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जो कि हर एक पैसेज में आने ही आने हैं, जैसे कि इज़, आर, वर, हैज़, हैव, फॉर, दैट, द, विद, नॉट, हु, एट, फॉर, वी, फ्रॉम, ये वर्ड आने ही आने हैं हर पैसेज में। तो आप इनकी बार बार प्रैक्टिस करो, पूरा पूरा पेज टाइप करो, तो उससे आपका क्या है कि आपकी फिंगर ना बहुत तेज़ी से द बहुत तेज़ी से मतलब स्पीड से फ्रॉम, तो उसमें क्या है कि पैसेज के बीच में जैसे ही वो वर्ड आएगा ना तो आपका हाथ इतनी तेज़ी से टाइप कर देगा कि आपको पता ही नहीं चलेगा। तो इतनी छोटी छोटी चीज़ों से स्पीड पे फ़र्क पड़ता है। तो जब 35 पे अटक के रह जाती है और 40 तक आपको खींच के लेके जानी है, तो ऐसी छोटी छोटी चीज़ों पे काम करना पड़ता है। तो वो धीरे धीरे एक तो एक्यूरेसी और इस तरीके से बाकी डेली प्रैक्टिस करते रहो तो भी बढ़ जाएगी। तो फास्ट तरीके से बढ़ाना है तो इन वर्ड पे कमांड कर लो प्रैक्टिस कर करके, तो थोड़ी स्पीड बढ़ जाएगी। अब आते हैं SSC CHSL में कैसा रहता है। देखो हमारे टाइम पे क्या होता था कि एक शीट से देख के टाइप करना होता था। 1750 शायद की स्ट्रोक होते थे और हमें 10 मिनट में टाइप करने होते थे। वैसे तो वो ज़्यादा ही देते थे, लेकिन एक ये रहता था कि आपको 10 मिनट में 1750 से टाइप करने हैं। आधे शायद 2000 के आसपास आए थे मेरे टाइम पे। आपको एक पेपर दे देते थे ऑफलाइन, उसमें से देख के आपको टाइप करना होता था ऐसे ऐसे करके ऐसे। लेकिन उसमें ना प्रॉब्लम हो जाती थी कि आपने एक बार देखा कागज़ की तरफ, दोबारा स्क्रीन की तरफ देखा तो आपकी लाइन मिस होने का खतरा रहता था, और एक बार लाइन मिस हुई तो सब बेकार, नीचे का मतलब काफ़ी बिगड़ जाता है। एक बार लाइन मिस हो गई ना तो काफ़ी एक्यूरेसी ख़राब हो जाती है, सब कुछ बिगड़ जाता है। अब लेकिन आजकल क्या है कि सॉफ्टवेयर भी लेते हैं तो उसमें तो आपको ऊपर देखना होता है, नीचे टाइप करना होता है, तो ज़्यादा मतलब लाइन छूटने का खतरा कम हो जाता है। हमारे टाइम पे तो आप जैसे कि आप टाइप कर रहे हो, पहले पैसेज में लिखा हुआ है कहीं पे वंडर, आपने स्क्रीन की तरफ देखा और आपको लगा कुछ मिस्टेक करी है, मैं आपने मिस्टेक सुधारी, दोबारा गए तो अब वंडर सेकंड लाइन में भी था, थर्ड लाइन में भी था, तो आप सेकंड कीजिए, थर्ड लाइन में वंडर से स्टार्ट कर दिया आपने, वो करने लगे तो वो मिस्टेक हो जाती थी, क्योंकि आपने पहली लाइन तो पूरी गायब हो गई, आप सेकंड लाइन पे जंप करके स्टार्ट कर दिया आपने। तो उसके लिए बहुत ज़्यादा मतलब प्रैक्टिस करी थी मैंने तो, कि इस तरीके से जैसे वंडर मैं छोड़ के जा रहा हूँ तो मैं देखूँगी कौन सा वंडर है, उसके बाद क्या लिखा हुआ है, तो लौट के दोबारा उसी को देखना है। तो इस तरीके से लाइन छूटने का खतरा कम हो जाता था। और ऊपर से मतलब थोड़ा सा कि अपने पैसेज से मिला लो कि कौन सा वर्ड है, तो मतलब इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों पर ध्यान दे के हम लोगों को, क्योंकि उस टाइम पे पेपर से होती थी, अगर किसी की पेपर से हो रही है किसी एग्ज़ाम में, तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना भाई, कि एक तो हम लोग गर्दन को एकदम हिलाते नहीं थे, ऐसे तिरछी आँख करके देखी और दोबारा देख लिया, ऐसे पूरी गर्दन नहीं कि पूरा ध्यान हटे, तिरछी आँखों को करके देखा दोबारा स्क्रीन पे आ गए, इस तरीके से करते थे। लेकिन आजकल क्योंकि स्क्रीन पे हो रही है तो आराम से हो जाएगी, इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। देखो मैंने तो यार 2-3 चीज़ों का ध्यान रखा था कि घर पे एक टाइपिंग की साउंड डाउनलोड कर ली थी और स्पीकर पे चला के उस पर प्रैक्टिस करता था, क्योंकि मैंने सुना हुआ था कि जैसे ही टाइपिंग स्टार्ट होती है ना सेंटर पे, खट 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 एकदम चारों तरफ आवाज़ आनी चालू हो जाती है, तो इंसान हकबका जाता है एकदम, उसका मतलब कंसंट्रेट नहीं कर पाता। तो मैं पहले से प्रैक्टिस करके गया था स्पीकर पे, तो उससे थोड़ा फ़र्क पड़ा था। और एक चीज़ और कुछ लोगों को अजीब लगेगी, लेकिन आप ना 6-7 दिन पहले अपने नाखून काट लेना, क्योंकि नाखून जब बड़े होते हैं तो कीज सही से नहीं दब पाती, सही से हम दबा नहीं पाते हैं। तो अगर नाखून कटे होंगे तो काफ़ी अच्छे से आप टाइप कर पाओगे। एक हफ्ते पहले काट लेना, ताकि कुछ कई बार काटने पे दर्द सा हो जाता है नाखूनों में, तो वो ठीक हो जाएगा। और दूसरा और कुछ खास बताने लायक बात, हाँ एक चीज़ देखो, कितनी प्रैक्टिस करके आप जाओ, सब कुछ करके जाओ, लेकिन वहाँ पर ना नर्वस मत होना। पेपर में क्या होता है कि मेरा जब टाइपिंग था तब स्टार्टिंग के जैसे 2 मिनट थे ना, मेरे हाथ थोड़े काँप रहे थे, स्टार्ट हुई तो मतलब 2 मिनट तक ना मतलब सही से उंगलियों में थोड़ा सा मतलब घबराहट सी थी, एकदम से आवाज़ चारों तरफ आना चालू हो गई, वो एग्ज़ाम प्रेशर रहता ही है। तो थोड़ा सा मतलब स्टार्टिंग के 2 मिनट तक थोड़ा सा
नर्वस सा था मैं, लेकिन मैं करता रहा आराम से, स्लो स्लो करता रहा। फिर 2 मिनट बाद एकदम सारा डर ख़त्म हो गया, फिर स्पीड से करी। मतलब उस 2 मिनट में तो ऐसा लगा कि शायद कहीं ऐसा ना हो कि मेरा ख़राब ही ना हो जाए टाइपिंग, लेकिन मैंने पेशेंस रखा, आराम से धीरे धीरे करता रहा तो हो गया। तो वहाँ पे घबराना मत। स्टार्टिंग में आपके हाथ काँपें या कुछ हो तो वो सबके साथ होता है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। आप पूरे कॉन्फिडेंस से जाना, दे के आना, बढ़िया होगा। क्योंकि देखो, हम चलते हैं रास्ते पे, हम पैदल चलते हैं तो हम कभी चलना भूलते नहीं हैं। इसी तरीके से जब हम प्रैक्टिस हो जाती है हमारे कीबोर्ड पे, तो ऐसा थोड़ी ना है कि वहाँ कुछ भी सिचुएशन आ जाए कि आप गलत टाइप नहीं कर सकते। अगर आप बढ़िया प्रैक्टिस कर रहे हो ना, तो वो आपको एक, जैसा आप नॉर्मल चलते हो उसी तरीके से है, वॉक करने की तरह, चलने की तरह टाइपिंग है, आप कर ही लोगे वहाँ पे आराम से। तो घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपने प्रैक्टिस कर ली है, अच्छी कर ली है, तो आपका एग्ज़ाम निकल जाएगा, बढ़िया हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। बस एक्यूरेसी मेंटेन करके रखना है जितनी इन्होंने एक्यूरेसी दी है। और कुछ में तो ये है कि जितनी ज़्यादा स्पीड से आप टाइप करोगे उस हिसाब से नंबर मिलेंगे, तो थोड़ा सा ध्यान रखना। और तो कोई ख़ास बात है नहीं बताने लायक। चलो, और कोई आपको कुछ लगे पूछने लायक तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, मैं जवाब दे दूँगा। ठीक है, देखता हूँ और किसी टॉपिक में मुझे लगा ऐसा कि आपके लायक वीडियो बना सकता हूँ तो मैं बनाऊँगा। ओके, चलता हूँ, बाय।